हाय फ्रेंड, गाड़ी आज हमारे पास मारुति सुजुकी वैगनर है। तो गाड़ी में कस्टमर कंप्लेन है, गाड़ी मिसफायर हो रही, पिकअप ड्रॉप हो रहा है। तो यहाँ पे मैं गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे गाड़ी स्टार्ट किया है, चेक लाइट भी आ रही है और बाहर दिखाता हूँ। देख सकते हो गाड़ी पूरी फुल मिसफायर है और गाड़ी बंद पड़ जाएगी अभी थोड़े टाइम में ऑटोमेटिक बराबर हो रही है। तो गाड़ी को मैं एक बार स्कैनिंग कर लेता हूँ और स्कैनिंग में क्या फॉल्ट है वो देखेंगे और उसके हिसाब से काम करेंगे। तो गाड़ी को मैं यहाँ पे बंद कर देता हूँ और इग्निशन ऑन करता हूँ। तो यहाँ पे मैं स्कैनर लगा देता हूँ। मैंने स्कैनर लगाया हुआ है और गाड़ी को स्कैन करेंगे। यहाँ पे मारुति में जाएंगे, ओल्ड मीनो में जाएंगे, वैगनर में जाएंगे, इंजन कंट्रोल में जाएंगे, के सीरीज इंजन में जाएंगे, रीड फॉल्ट कोड करेंगे। तो यहाँ पे दो चीज़ का फॉल्ट कोड है, क्रैंक सेंसर का दिखा रहा है वो हिस्ट्री में है और जो मैनिफोल्ड एब्सोल्यूट प्रेशर बार प्रेशर हाई इनपुट दिखा रहा है वो हमारा करंट में है। फॉल्ट कोड है मैनिफोल्ड का है जो करंट में है और क्रैंक सेंसर का तो हिस्ट्री में दिखा रहा है। यहाँ पे मैं इसको एक बार क्लियर करूँगा, क्लियर सक्सेसफुल, रीड फॉल्ट कोड करेंगे, कोई फॉल्ट कोड नहीं है और वापस से गाड़ी स्टार्ट करूँगा मैं। यहाँ पे गाड़ी मिसिंग कर ही रही है अभी भी और चेक लाइट भी वापस से आ गई है, देख सकते हो। वापस से रीड करेंगे तो फॉल्ट कोड बन रहा है मैनिफोल्ड का, वो भी करंट में है। इसका मैनिफोल्ड का वायरिंग चेक करेंगे। मैनिफोल्ड का वायरिंग कंपनी एक्स्ट्रा फिटिंग CNG है और इसका मैनिफोल्ड का लोकेशन यहाँ पे देखेंगे अंदर की साइड में, ये है इसका मैनिफोल्ड। और मेरे को यहाँ पे एक प्रॉब्लम भी मिला है तो दिखाऊंगा मैं। यहाँ पे बैक साइड में देखेंगे तो इसका जो वायरिंग है, यहाँ पे देख सकते हो ब्रेक हुआ है ग्रीन वाला, इसकी वजह से गाड़ी मिसफायर हो रही है और पिकअप ड्रॉप हो रहा है इसका। तो मैं वायरिंग जॉइंट मार लेता हूँ और फिर उसके बाद देखेंगे हमारी गाड़ी प्रॉपर हुई है क्या। मैंने वायरिंग जॉइंट मार दिया है इसका, देख सकते हो आप लोग। और अभी स्टार्ट करके देखेंगे हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है क्या। तो यहाँ पे मैं इग्निशन को ऑन कर लेता हूँ और गाड़ी को स्टार्ट करूँगा और फॉल्ट कोड भी साथ में चेक करेंगे, हिस्ट्री में गया है क्या। यहाँ पे देख सकते हो फॉल्ट कोड जो हमारा था वो हिस्ट्री में चला गया है और यहाँ पे इसको क्लियर कर देता हूँ, क्लियर हो गया। और बाहर देखेंगे जो हमारा इंजन मिसफायर हो रहा था, यहाँ पे देख सकते हो इंजन हमारा एकदम प्रॉपर हो गया, इंजन स्टार्ट है और जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है, देख सकते हैं आप लोग। बस फाइनली वायरिंग का इशू था जो कि मैंने जॉइंट मार दिया है और हमारी गाड़ी कंप्लीट हो गई है। देख सकते हो चेक लाइट भी चला गया है हमारा, चेक लाइट पहले जाके तुरंत आ रहा था और हमारी गाड़ी जो प्रॉब्लम था मैनिफोल्ड प्रेशर सेंसर का वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है और गाड़ी हमारी रेडी हो गई। तो गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।